Please, airline, मत लेना. Has got me South Indian food all the way in Madrid. I can't do this. He's telling me you don't waste my time. मैं उसे तेरे को इधर ही बैठने का पूरा दिन. मेरी flight है. Yeah, you can come and watch me drink my morning coffee. Hi, what's up, you guys? Welcome back to another episode of Travel with Sar, where you and I, we travel together. Aaj hum ja rahe hai Spain chhod ke back to our baseline, back to Mumbai, back to India. I'm currently in Ibiza. It is 29th May, 6 in the morning actually. Aur meri abhi ki flight hai to Madrid. Jo main aaj journey shuru kar rahi hu, 29th ki subah, meri journey 31st ki subah khatam hone wali. So it's 2 days of long journey. And I'm gonna take you with me. We're gonna go back home together. I'm so excited to go back home because this holiday has been so fulfilling. Honestly, one of my best holidays so far. So adventurous. I feel like zindagi na milegi dobara se bhi zyada badi, zyada behtar, zyada adventurous, zyada realistic holiday ye thi. And Ibiza was the best break for me from my laptop and work because main apna sara kaam mummy log ke sath ghar pe bhej diya tha. So 4 days I've really just been with my book and watched movies and caught up on YouTube videos and partied and just chilled and loved it. Had my beach time, had a lot of cold. अभी बहुत बारिश हो रही है तो बहुत ठंडी बढ़ गई है हवा में. All of this is in my vlogs. तो अभी तक के नहीं देखे तो मतलब क्या ही कर रहे हो तुम. You have to watch these vlogs. Bye to the beautiful island of Ibiza. So peaceful, so beautiful. Honestly, मुझे लगा नहीं था मुझे स्पेन इतना अच्छा लगेगा जितना मुझे एक्चुअली भा गया. मुझे Ibiza Mykonos से 1000 गुना ज्यादा अच्छा लगा. I just feel like there's more to do on this island than there was in Mykonos. And I feel like this place for everyone in Ibiza, even though it's known as the party capital. Even if you're not a party person, you will find the beach, you will find good cafes, good food. Meri full packing maine raat ko hi kar di thi. I've got my book outside. Just hold this in my hand only, and I've got this backpack, this thaili. Baki kuch nahi hai mere paas. Chalo jaate hain. टाइम तो है वैसे मेरे पास 2 घंटे है. Ryanair. Yes, this is the flight. आज तक की सबसे स्टुपिड एयरलाइन एक्सपीरियंस मैंने देखी है. दिस इज लाइक स्पाइसजेट अपने इंडिया का. ऑनलाइन चेक इन नहीं किया तो 32 यूरो एक्स्ट्रा देना पड़ता है चेक इन करने के लिए इधर काउंटर पे. हाउ स्टुपिड इज दैट. लाइक अब मैं आई हूँ एयरपोर्ट, 2 घंटा पहले तो तुम चेक इन कर सकते हो. अपेरेंटली इनके टर्म्स एंड कंडीशन में लिखा होता है फाइन प्रिंट जो हम नहीं पढ़ते. तो अभी बोर्डिंग पास मिलने के लिए मैं इसको 32 यूरो एक्स्ट्रा दे रही हूँ. प्लीज एयरलाइन मत लेना. व्यूलिंग या आइबेरियन ही बेटर है. दूसरी एयरलाइंस में सब में फ्री होता है, सिर्फ इन लोग का ही कंडीशन है. मैंने ऑलरेडी फ्लाइट ली तो बोर्डिंग पास तो फ्री होना चाहिए ना. ऑलराइट, आई एम डन विद सिक्योरिटी चेक सिटिंग इन पॉल कैफे. टाइम मेरी फ्लाइट को अभी गेट लगेगा ही 30 मिनट्स में. आई जस्ट फाइंड इट सो स्टूपिड व्हेन एयरलाइंस चार्ज यू फॉर दीज थिंग्स. लाइक दे पुट इट इन फाइन प्रिंट एंड डोंट टेल यू अबाउट इट. लाइक मेरे साथ लुफ्तांजा में इंडिया में हुआ था कि उन्होंने लगेज ही नहीं डाला था मेरी फ्लाइट में. लाइक इंटरनेशनल फ्लाइट में मुझे लगेज, बेसिक चेक इन लगेज का पे करना पड़ा था जब मैं मुंबई टू पैरिस आई थी. और ये भी इट्स सो स्टूपिड बिकॉज सीनियर सिटीजंस एंड ऑल डोंट डू वेट चेक इन. लाइक मैं मम्मी लोग का करती हूँ, मैं हमेशा मेरा भी करती हूँ. कभी कभी अगर नहीं भी करो तो एयरपोर्ट पे कियोस्क होता है, कियोस्क भी नहीं है. एंड शी इज लाइक यू हैव नो चॉइस बट टू डू इट फ्रॉम हियर, बट आई विल नॉट डू इट फॉर फ्री. यू नो दीज आर द हिडन कॉस्ट ऑफ ट्रैवलिंग दैट रियली गिव यू बीटी व्हेन यू travel because you don't account for all these in your budget. Very bad Ryanair. Honestly, never flying Ryanair again. मुझे यूरोपियन एयरलाइंस में एक्चुअली आज तक का बेस्ट एक्सपीरियंस व्यूलिंग का ही रहा है. बाकी सब एयरलाइंस जो यूरोप वाली इंटरनल वाली होती बकवास. Yes. Is the room available? Yep. Oh great. Tomorrow what time does the breakfast start? 7 to 10:30. Okay. In your side here, please.
It's a pretty nice and spacious room. Hola, Madrid! यहाँ से left लूँगी तो it's exactly at Gran Vía and I wanted to chill there only आज पूरा दिन वैसे भी because I absolutely fell in love with Madrid जब मैं उधर गई. There's Popeyes, so I'm gonna go there for eating something. Tim Hortons भी I think I'll go and grab a breakfast at Tim Hortons. I'm staying at Hotel Santo Domingo and it's stunning. I love. Bed looks so comfortable and so inviting right now. मैं रात को जल्दी सोऊंगी. अभी नहीं सो रही. और I love this panoramic view of the city that I'm getting over here. और जो the bathroom is massive. There's a full like walk-in wardrobe sort of space over here. और फिर बहुत बड़ा बाथरूम है. Love it. Huge. आज एक ही दिन I'm staying in Madrid, so I decided to choose some luxury for myself and get this time to just relax, sleep well, get a view of the city, stay at Gran Vía. वैसे मेरी पहले वाली Airbnb जो थी वो भी ये गली में थी, if you remember. ये गली में हम लोग गए थे that night. My mom and dad don't remember, so I don't know how you all will. But Cafe Varela की lane से left लिया था last time जब Airbnb के लिए. The Airbnb was a 10-15 minute walk from Gran Vía. Right now I'm like a 1 minute walk away, so I love the location of this hotel. It's super prime. Plus these are all soundproof, so मेरे को बिल्कुल भी traffic का आवाज नहीं आ रहा है, which is amazing. A little later. What's up, guys? I feel a little dead. I feel a little sleepy, but I'm also very hungry. Lots of things are happening in my system right now. But before sleep, I'm choosing to eat. There's Popeyes. I think I'll go and grab some chicken wings. I'm also meeting a Sara Squad member. She lives in Madrid and she's coming to meet me at Gran Vía. I put up a story on Instagram. Usually, तो मेरे पास time नहीं होता, but ये जो transit days होते हैं, like Paris में also, I could meet my Sara Squad Shruti on the last day because that's the only chance I have. When I'm with my family, we have a jam-packed itinerary to explore the place and you know I don't really get a chance to meet because I've come to see the place. But आज के दिन का मेरा कोई plan of action नहीं है, तो मस्त ये bed पे मैं सोऊंगी रात को, शाम के time पे mostly. But now we'll go and meet Anjulita. She's 20 minutes away, she said, so I'll go into Popeyes. सामने ही है. I look really tired because I am, guys. और ये मेरा last top बचा है. मुझे strapless bra पहनने की भी मतलब जान नहीं है, तो I'm just wearing this bra. I don't care enough. I'll throw on a jacket anyways. It's sunny but it's gonna be windy down. Jacket भी मैला हो गया. Like I'm out of clothes, but I'm also having no space to shop or anything. And we've shopped a lot on this trip, so I don't need to either. Oh, also one more very important thing I have to do is return the pocket wifi. तो एक चीज मुझे हमेशा लोग पूछते हैं कि इतना भारी भारी चार लड़कियों का फोटेज आप अपने एडिटर को भेजते कैसे? So the key to that is के पेरिस में और ये ट्रिप में, दो ही ट्रिप में आज तक मैंने पॉकेट वाईफाई किया है. ये कंपनी है हिप पॉकेट करके, नॉट स्पॉन्सर्ड एट ऑल. आई पे अ लॉट ऑफ मनी फॉर दैट वाईफाई, बट इट मेक्स इट वेरी कन्वीनियंट फॉर मी बिकॉज द स्पीड is a lot more than what you got in these hotels and Airbnbs. In fact, ये बार स्पेन में मुझे काफी अच्छा वाईफाई Airbnbs में मिला था as opposed to even the hip pocket one. So I see whichever's faster, I use that method. But backup में always do this because it works well for me to use social media even if I'm out or navigate on maps and stuff like that. I need internet non-stop, especially when we are traveling because we travel on our own. We don't come with tours and all. So if you are also somebody like this, it cost me 140 euros for 20 days. So that's roughly 13,000. I think it's worth it because my work needs it. मतलब मेरे पास option ही क्या है? मैं अगर option अगर घर जाके मैं भेजने लगी footage और फिर दीक्षित edit करने लगी तो जमाने हो जाएगी और आप लोग travel with Sara in Spain कर रहे होगे तब तक Sara कहीं और होगी. That's the reason why we do this, to stay like on top of things with our schedule. So that has to be returned. It basically comes in an envelope and I just have to post it back. So I need to find a post office. यहाँ पे कहाँ पर है? So this is the device and you have to charge the device basically. And ऐसा उसमें sim card होता है and you can use it. तो इसके साथ मैं इसको sling bag में डाल देती हूँ and I move about. अभी मुझे इसको ये envelope में डाल के post करना है. First let's eat, then do all this. मैं नहा धो ली हूँ इसलिए मुझे नए कपड़े पहनने पड़े, वरना the bralette I came in was also really cute. Jacket is really dirty though. I dirtied it in a bit. This is a Turkish restaurant here. Papa would love it. This Sara Squad member we are meeting today is Anjulita, और मैं उसको Primark के उधर मिल रही हूँ क्योंकि वो ही एक landmark मुझे पता है यहाँ पर. Gran Vía बहुत crowded है तो घूम नहीं हो जाएंगे एक दूसरे से. I love meeting my Sara Squad all over the world. मैं इंडिया में भी travel करती हूँ, अगर मैं कोशिश करती हूँ properly मिलने के लिए, not like meet and greets but actually meet, it's a different experience. This is that money heist वाला location. कलाओ तो आगे होगा Primark. It's amazing how I remember stuff without Google Maps. Average Primark, although I can't see her from here. I have never seen her, she's seen me. So she should hopefully identify me, but I can't see her. Hello! Hi, I'm good, how are you? I'm good. We've come to
Plaza Mir. The weather's so good today. I'm glad it's not raining, you know. I've got me South Indian food all the way in Madrid. God bless, I swear, I was so hungry. Chutney looks so nostalgic. Oh my God, you made masala. Wow, this looks so yum. Thank you. We're sitting at Plaza Mir and eating masala dosa, guys. This is epic. Please, mera phone churana nahi. You guys, we absolutely loved Sabore Espana जब हम लोग ग्रनाडा में गए थे तो मम्मी ने मुझे स्ट्रिक्टली इंस्ट्रक्शंस दिए कि अगर मिले दिखे तो रिफिल लेना इस चीज का. दिस ना अंजुला दास वेरी टेस्टी. दिस कैरेमलाइज्ड, ये तो हम लोग पूरा है ना इधर ही बैठे बैठे खा गए. बहुत टेस्टी था. सी मैकेडेमिया काजू भी है. अच्छा पीनट सा चीपर. थैंक यू. कोकोनट साउथ इंडियन. इट इज अ मैकेडेमिया. Post office here. Yellow thing on the floor. Okay. The yellow pillow here. I can just put my parcel in that. Oh, that's what I think these people told me. The Wi-Fi people. Spain mein bahut easy hai. But is this for sure a post? Yeah, this is a post office. Sure? Sure. ओके इट्स सच अ ब्यूटिफुल डे गाइज. जैसे क्लाउड्स जैसे एकदम ड्रॉइंग बुक में बनाते थे ना वैसे ही क्लाउड्स. इतना सुंदर है, कलरफुल एकदम लग रही है सिटी आज. ये साइड से हम लोग ने उस दिन नहीं देखे थे रॉयल पैलेस. दिस हैज द स्टैचू. मम्मी वॉज टू लेजी टू वॉक ऑन द अदर साइड ऑफ द पैलेस. Sabore Espana, सो माई मदर विल बी हैप्पी एट होम मंचिंग ऑन दिस. She's taking a selfie खुद से. I admire people who do this, because I also do this. Once again going inside Primark and I want to check out the makeup and skin care today. जितना इतने सालों में मैंने Primark के खाली ख्वाब देखे ना उतना ही बार Madrid के Primark में I've entered. Left में accessories है, bags है. लो मैं tourist हो के मैं तुझे tour दे रही हूँ. 3-4 लोग are girls, 0-1-2 and then it's not our business, it's men and kids and home. You guys, let's check out Primark beauty. मैंने last time नहीं किया था check. Shweta Di was telling me कि इनका factory और Charlotte Tilbury का factory same है. तो इनका सामान सेम होता है. टू फेस की पैकेजिंग है ब्रो, है ना. 350 चीप ना. एक्चुअली इंडिया में 350 में मेकअप मिलता है तो इट्स नॉर्मल. ooh, I know. Watermelon slices, under eye patches. I want to try this. सब चीज बहुत क्यूट क्यूट है. सब बनाना बेकिंग पाउडर बहुत ही ज्यादा क्यूट है. ये मैं ले सकती हूँ. What is that, Shumi? Highlighter. ooh, pretty. पर इनकी शेड वैरायटी भी कितनी अच्छी है. इतनी अच्छी है अपने ड्रग स्टोर में का शेड वैरायटी. I can buy the tinted moisturizer. I'm very into tinted moisturizers nowadays. Shade matching is the most difficult. Europeans bhi pura copy kar rahe hain. Ye dekho Ojos ka pura L'Oreal Lash Paradise ka packaging hai pura ka pura. Mascara kaisa I don't know. Ye maine tinted moisturizer bhi try ki, usme itni fragrance hai mujhe pakka acne hoga to main nahi le rahi. Oh, bath bombs. Let's buy bath bombs. Not like I have a bathtub. But when I do, futuristic planning. Ooh, cute shape. ये rainbow वाला तो देख. So cute ना. तब घेनाट्स घेनाट्स. Bath fizzer. The whole thing for 450. Their kids beauty session is so cute. Look at an Iron Man kangi. Should I get this for Ishan? वो अपने बाल नहीं कंगी करता है वैसे. 350 ही Iron Man kangi. ठीक है चल. Look at that, you guys. बच्चों के नेल पॉलिश. नहीं, ईशान के नाम पे आधी चीजें तो अपने ले लीजिए. क्यूट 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 करके ना बहुत सामान है इधर. एग्जैक्ट कॉपी है देख. टू फेस की इसकी टू फेस एंड मेकअप रेवोल्यूशन दोनों की पैकेजिंग है ऐसी. डिडंट लुक वेरी इंप्रेसिव. लेटर जस्ट लेफ्ट एंड शी वाज द स्वीटेस्ट स्वीटेस्ट लिटिल गर्ल. लाइक शी वाज अ लिटिल शाय सो शी कुडंट कम ऑन द व्लॉग दैट मच बट जस्ट द स्वीटेस्ट डूड. शी ब्रॉट मी डोसा. दिल खुश हो गया डोसा खा के. सच्ची बोल रही हूँ. उसका हाथ का बना हुआ इतना टेस्टी था. वो भी अभी नई नई इधर ही आई है. शी इज नॉट लाइक फ्रॉम योर सिंस अ व्हाइल. सो वी वर बोथ फिगरिंग स्टफ आउट. मैं तो यही एरिया में घूम रही थी. एंड प्राइमार्क इस तरह हमें कवर होली. हाउ आई एम गोना शॉप ऑल दिस एट द सूटकेस गाइस. इट्स गोना बी अ ट्रस्ट. आई एम गोना टेक चिकन विंग्स एंड देन आई एम गोना स्लीप. माय होटल इज राइट देयर सो आई एम जस्ट गोना टेक समथिंग शाम के नाश्ते के लिए. फिर वापस मैं उतरूंगी रात को नीचे.
मुझे दीक्षिता को चेंजेस भेजने हैं ट्यूजडे के व्लॉग के, सो आई हैव टू वॉच दैट, सो आई डिसाइड टू ईट माय चिकन विंग्स अभी ओनली, एंड आई हैव गॉट सम लाइम सोडा विद दिस ब्यूटीफुल व्यू ऑफ मैड्रिड, सो आई एम एट वर्क एंड एट चिल साइमल्टेनियसली. अ फ्यू आवर्स लेटर, मैं लिटरली सो रही थी और इतनी ज्यादा तेज बारिश हो रही है मैड्रिड में, जस्ट लुक एट दैट. मैड्रिड भी रो रहा है कि मैं जा रही हूँ. लिटरली याद है पेरिस भी जब मैं जा रही थी उस रात को इतनी बरस के बारिश हो रही थी, आज सुबह मैं बोल रही थी इतना अच्छा वेदर है, इतनी अच्छी धूप निकल आई है, लुक एट दैट, थंडरिंग हो रही है, लिटरली थंडरिंग हो रही है. मैं सोने की कोशिश करती हूँ, सडनली इतनी आवाजें आने लगी, आई वाज लाइक व्हाट इज हैपनिंग. वी हैव एस्टैब्लिश्ड दैट सारा कैन नॉट नैप, सारा इज नॉट अ नैपर, शी कैन नॉट नैप, नॉट ऑन हॉलीडे एंड डेफिनेटली नॉट इन इंडिया. और मैंने कितनी कोशिश की सोने की, मेरा सर पकड़ लिया, मैंने कोशिश की, तो मुझे बिल्कुल भी दोपहर को सोना नहीं जमता है. एंड बाहर जब बारिश होने लगी, इट वॉज थंडरिंग सो बैड एंड विद द थंडरिंग आई गॉट अप. ये वाईफाई भी रिटर्न करना बचा है. आई चेक द मेल बॉक्स बट आई डिड नॉट पुट इट बिकॉज एक वायर मेरी रूम पे रह गई थी. नाउ दैट आई हैव एवरीथिंग आई कैन सील इट, लिटरली सेज पुट द पॉकेट वाईफाई इन द ग्रे पाउच विद ऑल द एक्सेसरीज. कोई एक्सेसरी नहीं हुआ तो खाली वो चार्ज करेंगे, तो मैंने एक वायर बची थी वो डाल दी. और सील द एनवेलोप एंड ड्रॉप इट इन एनी मेल बॉक्स ओनली इन स्पेन. लेट्स टेक दिस, लेट्स टेक छतरी, पैसा बैग में. चलो, इट्स रेनिंग हेविली और मेरे कॉन्सियर्ज ने मुझे ये एड्रेस दिया है पोस्ट ऑफिस पे जाने के लिए, बिकॉज ही इज लाइक ये मेल बॉक्स में नहीं घुसेगा जो मेरे हाथ में पार्सल है. पूरे स्पेन में मैंने ये मॉल इतनी जगह देखा है ना, एल कॉर्ते इंग्ले, आई डोंट नो हाउ यू प्रोनाउंस दिस. फाइनली आई एम गोइंग इनसाइड. शॉपर्स शॉप की जैसा पूरा मार्केट है ये. 8th फ्लोर पे मेल बॉक्स. वाओ, वेयर इज द एलिवेटर. अरे रुको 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 भैया, मेरे लिए रुके ये. आई एम ऑन द 8th फ्लोर आई थिंक. दिस इज देयर मेल बॉक्स का लोगो. ठीक है, अगर इधर मेल बॉक्स में डाल सकती हूँ दैट, और आई विल गिव इट टू देम. लास्ट टाइम आई वाज इन पेरिस आई हैड पोस्टेड इट. लकीली पोस्ट ऑफिस का काम हो गया, उसको बिल्कुल भी इंग्लिश नहीं आती थी, तो हम लोगों ने पूरा गूगल पे ट्रांसलेट कर करके मैंने उसको समझाया है. कोई कोई लोग यहाँ पे बहुत स्वीट होते, मुझे ऐसे बहुत पसंद है मालूम है. फॉरेन कंट्रीज में ये लोग सब लोग एक दूसरे को ग्रीट करते हैं, विच आई एब्सोल्युटली लव. वी आर बैक इन द स्क्वायर दैट हैज आवर होटल एंड फॉर डिनर आई वांट टू गो टू दिस कैफे वरेला. ऑन द फर्स्ट नाइट जब पापा और मैं इधर गाड़ी चला रहे थे, तभी गलती से हमने लेन वन वे थी और इसमें ले लिया था. दो बार हमने ये लेन में गलती से लिया था. एंड द फर्स्ट नाइट ओनली आई स्पॉटेड दिस कैफे एंड रियली वांटेड टू गो. दिस होल एरिया इज लुकिंग सुपर लिट. यहाँ मेरी होटल है और यहाँ ये कैफे है. मैं कैफे अप्रोप्रिएट ड्रेस तो नहीं हूँ फाइन डाइन के लिए, बट चलेगा. लास्ट डिनर इन मैड्रिड, लेट्स गो. लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ चीज लास्ट डे ऑफ हॉलीडे. नो गिल्ट ट्रिपिंग मी. यहाँ पे न्यूज चल रही है, इनकी न्यूज इतनी इंक्लूसिव है कि दे हैव अ साइन लैंग्वेज पर्सन आल्सो डूइंग द न्यूज का पूरा इमिटेशन. दैट्स सो कूल. आई डोंट थिंक इंडिया हैज दिस एंड व्हाई नॉट. सो इम्पोर्टेंट एंड सो इंक्लूसिव, आई लव इट. आफ्टर आई फिनिश्ड ईटिंग आई रियलाइज दिस इज वन ऑफ द 100 ईयर बिजनेसेस ऑफ मैड्रिड, इसलिए बाहर ये प्लाक है. सो कूल. Food was average in my opinion, it wasn't the best. I'm going to Tim Hortons now, I'm going to grab like a dessert and then we can go back to the hotel. वैसे तो Tim Hortons Mumbai में भी अभी अपने area में आ गया है. I'm excited to go and see. Can I have a chocolate donut? Day. All right, I'm all packed. It's the next morning in Madrid and I'm ready to go back home. So excited. My taxi is already down and I've also asked them to pack me like some nashta because mera ye raat ka bed and breakfast tha. Let me just check the room and I'll see you from the taxi. Time to say bye to this beautiful city that is Madrid, guys. Inshallah wapas aayenge. Is baar ke liye yahi karna, bye bye. Aur maine nashta liya hai hotel se. So they've packed me like a picnic, which is like a sandwich and some fruits. Water, very important, and juice, so nice. Turkey cheese sandwich. Cristiano Ronaldo ki hotel ko tata bye bye bol do. Sounds
7:30 बज रहे हैं और मैं मस्जिद के टर्मिनल 1 पे पहुंच गई हूँ। काफी जल्दी हूँ, मेरी फ्लाइट दोपहर के 12 बजे की है। बट आई डोंट वांट टू टेक रिस्क। सोलो ट्रैवल में ऑलवेज ट्राई टू बी अ लिटिल अर्ली, स्पेशली इफ यू हैव एंजाइटी लाइक मी फॉर ट्रैवल। एयरपोर्ट का मुझे बहुत होता है कि फ्लाइट छूट जाएगी। अरे रे, आई वांट टू फर्स्ट फाइंड द टैक्स फ्री। जितनी शॉपिंग की है सबका टैक्स क्लेम करना है, बट यहाँ पे तो चेक इन काउंटर्स भी खुले नहीं है। यूरोपियंस का वर्क लाइफ बैलेंस मेरे को समझेगा। 12 बजे की इस्तांबुल 308-312 ये टैक्स फ्री काउंटर है। और इधर पहले ना सब स्कैन करना होता है सारे रिसीट्स तुम्हारे, एंड देन उसके बाद यू हैव टू गो देयर। ये लेडी मेरे को बोल रही थी कि इसमें सब लगेज में से निकलवा के चेक करवाया गुड्स जो शॉपिंग हुई है। इसमें शायद मेरी वाट लगने वाली है, बिकॉज मैंने आधे गुड्स मम्मी लोग के साथ भिजवा दिए है शॉपिंग के, और सारा टैक्स फ्री इधर मेरे पास है। तो अभी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम देखते क्या होता है। आई हैव सो मेनी इनवॉइसेस यू गाइस, इट्स गोना बी मैड। आई डोंट थिंक ये सब होने वाला है, बट आई एम गोना गिव इट माय बेस्ट शॉट। 1 hour later. जिंदगी में पहली बार मैंने एयरपोर्ट पे जमीन पे बैठ के इतना रोई हूँ। मेरा टैक्स फ्री का सब गुड्स मेरे पास नहीं थे, तो ही डिड नॉट क्लेम द टैक्स फ्री, बट ट्रीटेड मी सो बैडली। ही थ्रू द बिल्स ऑन माय फेस एंड आई वाज सो रूड। ही इज लाइक, यू डोंट वेस्ट माय टाइम, यू डोंट हैव द आइटम्स। इफ आई हैड 1 coach bag, ही नीडेड ऑल 3, बिकॉज हमारा बिल 3 का था। तो आई टोल्ड हिम 2 हैव गॉन टू इंडिया। ही वाज लाइक नो, ऐसा नो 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 करके उसने सबका मना कर दिया टैक्स फ्री, मतलब स्टैम्प करने से कस्टम्स का वैलिडेशन जो लगता है। ही थ्रू द बिल्स ऑन माय फेस, एक एक करके ही वाज थ्रोइंग इट ऑन माय फेस, एंड ही इंसल्टेड मी इन फ्रंट ऑफ एवरीवन। एंड आई वाज जस्ट लाइक बी, एंड ही वाज लाइक डोंट वेस्ट माय टाइम। आई वाज लाइक, यू हैव टू सिट योर फुल डे, आई हैव टू कैच अ फ्लाइट, माय टाइम दैट इज गेटिंग वेस्टेड ओवर हियर इफ यू आर नॉट वैलिडेटिंग माय टैक्स। आई हैव शॉप्ड फॉर दिस गुड्स। सिंगापुर और दुबई में इतना ईजी होता है, मशीन में डालो, स्कैन करो, सीधा आइटम डालो, पैसा बाहर आता है, और या तो क्रेडिट कार्ड दो, स्कैन करो, हो जाता है। EU का इतना नाटक है, स्विस का पेरिस में नहीं होता है, पोर्चुगल का स्पेन में नहीं होता है, इधर का उधर नहीं होता है, और फिर ये सब आइटम्स कैसे अपने पास में रख सकती हूँ। अगली बार मम्मी लोग की फ्लाइट भी मेरे साथ ही करनी पड़ेगी, वरना शॉपिंग सब मेरे पास रखनी पड़ेगी। बट इट वॉज द वे ही ट्रीटेड मी, आई सैट ऑन द फ्लोर ऑफ द एयरपोर्ट एंड आई क्राइड सो मच। I'm a very strong person, I don't give up as I usually, but he was too rude. It's like you try and you try to do everything as per the rule book, but you fail a lot of times, okay? I try to read all the regulations and do everything as per the rule book, but still sometimes I can't meet up to everything. On this trip, I feel like mera itni jagahon pe kata hai na, चोरी हो गई, वेंडिंग मशीन ने वो कर दिया, राय ने वे चेक इन नहीं दिया, अभी ये मैड्रिड कस्टम्स वालों ने ऐसा ट्रीट किया। टर्किश एयरलाइन का ये क्यू है, इस्तांबुल मेरा फर्स्ट स्टॉप है, तो अभी तक काउंटर्स खुले नहीं है, बट सब लोग ने क्यू अप कर दिया है, तो मैं भी खड़ी हूँ। लगेज का होपफुली प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक ही बैग है। 12 बजे की फ्लाइट है, फाइनली 9 बजे काउंटर्स खुल गए, सारे काउंटर्स खुले हैं, सो इट्स हैपनिंग रियली फास्ट। आई हैव अ मैसिव हेडेक फ्रॉम ऑल द क्राइम। माय गेट इज गोना बी डिस्प्लेड एट 10:15 में, काफी जल्दी आ गई ना, अच्छा हुआ जल्दी है। वो कस्टम्स वाले ने वैसे भी बहुत टाइम खराब किया। इट्स आर मनी दैट दे आर गवर्नमेंट फीड्स ऑफ। मैंने आज तक ऐसा इतना रूड प्रोफेशनल नहीं देखा है, सो रूड कि पीछे वाले लोग मेरे को आके हेल्प करने लगे बाद में, और उसकी वार्निंग मुझे ऑलरेडी दे दी थी एक औरत ने, तो आई वॉज प्रिपेयर्ड कि ये बंदा थोड़ा टास्क होगा। बट व्हेन ही थ्रू द बिल ऑन माय फेस, आई वाज लाइक, लिसन, बिहेव योरसेल्फ, देन ही काम डाउन अ लिटिल, लाइक इफ यू वांट टू ट्रीट मी लाइक दिस आई एम गोना गो एंड कॉल द सिक्योरिटी। देन ही काम डाउन थोड़ा, एंड देन ही प्रॉपर्ली लाइक, जो मेरे पास थे, मेरे पास एक बैग था फरला का, एक सफोरा का, थोड़ा मेकअप वगैरह था, वो सब उसने क्लेम किया, 2-3 बिल ही खाली, बाकी सब में नहीं हुआ है क्लेम। चलेगा, इट्स फाइन, इट्स ओनली 10% टैक्स रिफंड, दैट्स नॉट द प्रॉब्लम, जस्ट द वे ही ट्रीटेड ब्रोक अ डैम इनसाइड मी। दिस इज गोइंग टू मेक मी नॉट कम बैक टू स्पेन, इवन दो आई लव द कंट्री। सच अ बैड कस्टम्स एक्सपीरियंस। ऑल्सो ये अंडरआर्मर की शर्ट मैंने अंडरआर्मर की दुकान से लिया था, बार्सिलोना से या लारोका से, हाँ। और कोई भी बिल में आइटम अगर मैंने पहन रखी थी, तो वो भी क्लेम नहीं कर रहा था, इसके अपने ही रूल्स बनाया था वो। ही इज लाइक, यू कांट वेयर द क्लोथिंग। आई वाज लाइक, वेयर इज इट रिटन? ऐसा कोई रूल नहीं है। ही इज लाइक, नो, यू कांट वेयर द क्लोथिंग। ही वाज दैट हॉरिबल। लाइक मच लेटर। You guys, there is light at the end of the tunnel. मेरे को वो टैक्स फ्री का काउंटर दिखा सिक्योरिटी के बाद, और मैंने उधर जाके कोशिश की, अंदर गाय वाज सो स्वीट एंड ही हेल्प्ड मी आउट, और मेरे सारे ऑलमोस्ट सारे टैक्स फ्री इधर हो गए, सारे ही हो गए, सिर्फ 4 बिल नहीं हो रहे कस्टम्स वैलिडेशन की वजह से, वो भी वो कोशिश कर रही है, शी सो स्वीट। यू हैव टू नेवर गिविंग अप, नेवर गिविंग अप, ओके? देयर इज ऑलवेज अ सॉल्यूशन, ऑलवेज।
आई नो समटाइम्स देयर इजंट, आई हैड आल्सो गिवन अप, बट वो काउंटर देख के आल्सो आई वाज लाइक लेट्स गिव इट अ शॉट. मुझे गेट पे जाने के लिए अभी भी 2 घंटा है. आई एम सो हैप्पी दैट मोस्ट ऑफ इट इज डन. सो 4 इनवॉइसेस के लिए आई हैव टू गो टू द अदर काउंटर, बट फॉर द रेस्ट डू यू हैव 32 यूरो? यस, आई हैव इन द कार्ड. ओके, कैन यू शो मी व्हाट द टोटल इज एंड व्हाई आई हैव टू गिव यू 32 यूरोस? ओके, थैंक यू. हेलो, यस, आप स्टेइंग इन होटल थी सैंटो डोमिनिगो? अभी ये सिर्फ 4 मेरे बच्चे हुए हैं, तो ये चारों के लिए आई हैव कम बैक टू दिस कस्टम्स. बट अभी ये दूसरी पार है, लगेज चेक और गेट सिक्योरिटी चेक एवरीथिंग के बाद, राइट? सो ही कांट आस्क मी फॉर आइटम्स बिकॉज आई कैन जस्ट टेल हिम दैट इट्स गॉन इन माय लगेज, राइट? आफ्टर रिंग द बेल एंड वेट फॉर द कस्टम्स ऑफिसर, ही इज ऑन द अदर साइड. ओह माय गॉड, इज ही द सेम गाय? शिट, आई थिंक ही इज द सेम गाय. प्लीज, आई होप द अनदर वन कम्स दिस साइड. ही सेम बंदा है. शिट शिट शिट, जो उधर था. ये काउंटर दोनों साइड से. प्लीज, आई होप माई लक इज नॉट सो बैड. प्लीज अल्लाह पाक, प्लीज किसी और को भेजना मेरे लिए. अच्छा, ये स्पेन का ही नाटक है, मैं अभी ये पढ़ रही हूँ. इस पे लिखा है अगर मशीन ने वैलिडेट कर दी तो तुमको मिल जाएगा कैश जो मेरा हो गया. बाकी दिस साइड अगर मशीन में एरर आया जो मेरा आया, उसमें नो आइटम्स नो स्टैम्प. आई स्टिल गिव इट अ शॉट होपिंग कि अल्लाह पाक किसी और आदमी को भेजे, उस सेम इडियट को नहीं भेजे जिसने सुबह मेरे साथ इतना रूडली बिहेव किया. ये वाला जो काउंटर है ना, आफ्टर द सिक्योरिटी चेक दे आर वेरी वेरी स्वीट. शी सेड डिपेंड्स ऑन द पर्सन, ही माइट आस्क फॉर आइटम्स ऑन not. इफ नहीं हुआ तो भी रिलीज कर सकता है, बट उधर उनकी क्यू इतनी लंबी है तो पता नहीं आएगा कि नहीं. इस साइड चीज लाइक थोड़ा रुक फिर चली जा. तो कुछ इनवॉइसेस का रिफंड आई गॉट इन यूएस डॉलर्स. यहाँ पर या यूएस डॉलर्स देते या INR. आई टुक डॉलर्स बिकॉज INR में मुझे बहुत कम मिल रहा था, सिर्फ 5,000 मिल रहा था. ये 44 USD मिला है, तो दिस विल अप्रिशिएट ना, रखे रखे. एंड थोड़ा पैसा कार्ड में है. कस्टम्स वाले तो बहुत हीट है, बिल्कुल नहीं आ रहे, सारे लोग रुक के. आई एम गिविंग अप. ये मेरे नॉट वैलिडेटेड का भी मैं अलग से बनाई हूँ एनवेलोप. ग्रेसियस, यू वर वेरी हेल्पफुल. Thank you. First to Istanbul and then all the way to home. So done with Spain at this point. Tata. Kitna bhi ghoom lo na, last feeling of ghar wapas jana at the airport is sukoon. Ghar ka bistar ki itni yaad aa rahi hai na abhi mujhe. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It was impossible to make us embarrassed. We were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were 17. So good to be back in Tokyo, guys. इतना मन है ना मेरा कि ई वीजा करा के बाहर निकल लूं. इस्तांबुल इज वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल सिटीज आई हैव एवर बीन टू. लेट मी सी वेयर माय फ्लाइट इज कमिंग. नेक्स्ट वन टू मुंबई इन द इवनिंग. मुंबई 2015-7/20. हर जगह टर्किश पढ़ के मजा आ गया. मैं टर्किश खाना भी खा लूं मस्त लंच के लिए. मैं मेरी तो 6 बजे गेट लगेगा. अभी इधर के बज रहे हैं 5:30. इंटरनेशनल ट्रांसफर 4-5 minute walk. 4-5 minute walk. Cool. I shall take the travel later. You know you're in Turkey when you start looking at all the good looking men, okay? You just know it. वो टर्की की फ्लाइट पे भी ऐसे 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 चेहरे थे ना कि मैं क्या बताऊँ. International transfers, here we go. This is honestly the lightest international travel I have ever done. Dude, I'm in paradise. Let me not look around. पर मैं दिक्कत हो जानी है. इधर की ड्यूटी फ्री से मैंने अपना वैलेंटिनो का परफ्यूम लिया था. They are one of the best duty free, dude. I just saw that they have the Reader's Choice Award for best international airport and I mean it is very very beautiful, no doubt about that. मतलब अपना एयरपोर्ट ज्यादा सुंदर है अगर देखने जाएंगे तो. इधर बट ज्यादा ब्रांड्स है. स्मेल्स सो गुड ओवर हियर. एक्चुअली सब लोग सूटकेस के साथ है. मुझे ऐसा लग रहा है मैंने कोई बैग भूल गई हूँ मालूम है, क्योंकि मेरे पास हमेशा दोनों हाथ फुल होते थे. आई जेन्युइनली लव टर्की. आई सॉ टर्किश डिलाइट एंड माई हार्ट गॉट हैप्पी. नीड टू बाय फॉर होम. गाइज, इस्तांबुल एयरपोर्ट पे सॉल्ट बे का रेस्टोरेंट खुलने वाला है. माई मदर इज गोइंग टू बी सो हैप्पी. ओ माई गॉड, दिस इज लाइक द बेस्ट न्यूज आई कुड गिव हर टुडे. लिटरली गोइंग टू व्हाट्सएप हर राइट नाउ. आई एम वॉकिंग एंड वॉकिंग बिकॉज आई हैव नॉट वॉक सो मच इन दिस एयरपोर्ट बिफोर एंड आई वांट समथिंग रियली नाइस टू ईट. दिस प्लेस हैज अ लॉट ऑफ गुड फूड लाइक बर्गर, पिज्जा, नाचोस, चिकन काइंड ऑफ ऑप्शंस. आई एम गोना ईट हियर.
going to buy some baklava for my mother. Otherwise, she's not going to let me in the house. She's already told me to get her baklava. All these places have really expensive baklava though. So I'm just gonna get one dabba. Don't even know if it's good. Do they have tasters? This looks fine, na? Basic wala hi pasand humko. Ye mixed or assorted itne achhe nahi hote. Pura gaon khush rahega bhai. Isme itne sare hai. Sare ki sare duty free shopping ho gayi. Light, sara no more light. Abhi bahut heli hai. A2 is my gate aur kafi door hai. So gotta run Havana for my flight. Somehow na on the board it's showing 6E. Even though mine is a TK, it's a 6-hour flight. If last minute Indigo is flying me, I'm gonna kill somebody, I swear. Mere sath Santorini mein bhi yahi hua tha. इंडिगो की फ्लाइट बहुत छोटी होती है. फॉर 6-7 आवर्स इट्स वेरी स्मॉल. आई कांट डू दिस. मैंने एक्स्ट्रा लेग रूम वाली सीट परचेज की थी टर्किश एयरलाइंस में. ये मेरी ज्यादा लंबी फ्लाइट है. बस फर्स्ट वाली तो सिर्फ 4 घंटा थी. अभी ये 6 घंटे वाली है. बहुत दूर है ये A2. कुछ ज्यादा ही दूर है. ओ शेक शैक वाज आल्सो हियर. आई कुड हैव वॉक्ड टू दिस साइड बट आई डिडंट नो माय गेट नाउ बिफोर दिस. आई एम गोइंग टू क्राई. इंडिगो हो गई है मेरी फ्लाइट. ये जर्नी के एडवेंचर्स सच्ची में खत्म ही नहीं हो रहा. दिस इज गोइंग टू बी अ स्मॉल एयरक्राफ्ट नाउ. TK720 जो फाइनली इंडिगो बन गई 6E4104. भाई साहब मुंबई में 31 डिग्री चल रहा है. होता है ऐसा सब चीजें तो जर्नी पे क्या कर सकते. नहीं 29 है मेरी. भाई अभी मेरे हाथ भारी हो गए. बैक इन द इंडियन पवेलियन गाइस. जहाँ देखो इंडियन खुश हो जाओ. You guys, I still got the emergency exit वाला seat. It's a big aircraft only. हमारी फ्लाइट वालों को इंडिगो में डालेंगे बट आई थिंक इट्स द अदर वे अराउंड. इंडिगो वालों को ये फ्लाइट में डाला है. आई स्टिल हैव माई इमरजेंसी एग्जिट लेग रूम सीट. एंड ये विंडो छोटी है बट कोई बात नहीं. आई डोंट केयर मच फॉर इट. बोरिया बिस्तर इज देयर. सो आई एम जस्ट गोना सेटल माई सेल्फ इन. फॉर लॉन्गर हॉल फ्लाइट्स आई ऑलवेज मेक श्योर टू डू दिस यू गाइज. दिस इज सो लग्जोरियस. बिजनेस क्लास तो नहीं अफोर्ड कर सकते बट ये एक्स्ट्रा लेग रूम के लिए आई ऑलवेज पे सो दैट एटलीस्ट 6-7 आवर्स माई लेग्स आर नॉट लाइक ऐसा फुल टाइम. पहुंच गया जो है. मुंबई एयरपोर्ट पे आज अलग ही शिट शो चल रहा है. इतने सारे बेल्ट्स है, इतने सारे लगेजेस है बट सब गलत गलत ही दिखा रहा है. जो बेल्ट पे जो फ्लाइट की आ रही है वो आई नहीं रही है. हमारा ये बेल्ट था बट इस पर टर्किश एयरलाइंस का नामो निशान भी नहीं है. ना ही हमारी इस्तांबुल वाली फ्लाइट है. बिकॉज ये बेल्ट बंद हो गई. दे जस्ट रिमूव्ड इट एंड केप्ट इट हियर. आई हैड नो आइडिया सिंस 40 मिनट्स आई एम स्टैंडिंग देयर. फाइनली जब कोई नहीं आ रहा था मेरे को इधर दिख गई ये बैग. नाउ आई गॉट माई आंसर एंड माई ड्राइवर इज वेटिंग आउट. सो स्टूपिड ऑल दीज पीपल आर ऑल्सो वरिड. देखो इधर कैसे बैग लाइन अप कर रहे. वहां पे जो लोग खड़े उनको कैसे समझेगा. इधर बैग उतार दिया. मेरी ऐसी फट रही थी ना कि बैग नहीं आया. लिटरली पूरा बेल्ट खाली हो गया. आज के मेरा एडवेंचर्स खत्म ही नहीं हो रहा सही से. ये आंटी को भी बोलती हूँ. आंटी उधर ना थोड़े बैग्स उन लोगों ने ना निकाले हैं. आप एक बार चेक करो. देखो बेल्ट पे से निकाले. यू आर वेलकम. हम लोग 2-3 ही लोग उधर कब से खड़े. बाकी सब पैसेंजर्स को मिल गया. दिस थिंग डजंट से टर्किश और डजंट से इस्तांबुल आल्सो. आई नो इट्स इंडिगो बट इट डजंट से इस्तांबुल. इट्स नॉट आवर फ्लाइट. इन्फॉर्मेशन डेस्क वाले दे आर ओनली कमिंग एंड टेलिंग. एनीवे लेट्स गो. फाइनली इन मुंबई. डैड हैज सेंट हिज कार एंड ड्राइवर बिकॉज आजकल उबर का भी बहुत सीन है. अच्छा हुआ इतनी गर्दी थी एयरपोर्ट पे. चलो let me just say there's absolutely no city in the world like Bombay. Okay, there's no feeling like coming home. I'm so excited to meet Faj after 20 days. I don't think itna lamba main kabhi bhi fajj se dur nahi rahi. Kabhi bhi in his 5 years of existence usko laga hoga main mari gayi hoon. At this point main usko dekh ke wapas hi aa rahi hai. Mummy log bhi aa gaye aur ye bhi aa rahi hai. You know the best thing about meeting your dog is you don't have to look pretty while you do it. You can be looking ugly. It's okay. New bag. Saja, I'm back. Yay! Saja, you know what happened? You know over there in Spain, no? They take their dog in the shopping mall. Went to Primark to eat food, and I can't take you anywhere with me. You should not resident. Don't want to become resident of Spain.
कस्टम्स वाले को तो मैं ना कुछ उठा के ही मारती थी. अल्टीमेटली वो गया सब के लिए. नहीं बट महंगे वाले बैग्स का नहीं हुआ ना. कोच स्फेरा एमके और ये उसमें कस्टम्स का वो चाहिए था. और वो कस्टम्स ऑफिस दोनों साइड से सेम ही बंदे थे. वो कनेक्टेड था तो वो लोग वो साइड थे. इधर बेल बजा रहे इतने लोग आ ही नहीं रहे. वो लोग भीड़ इस साइड आ ही नहीं रहे. एटलीस्ट ये सब हो गए. तुम्हारे अंडर आर्मर के शूज, एडिडास, मेकअप वो सब हो गया. परला मेरे पास था वो भी हो गया. वो सब छोटी छोटी चीजें सब हो गई. ये महंगे वाले नहीं हुए. वो बोला फरला तो मैं निकाल के दिखा रही हूँ. फिर वो दूसरा दिखा दे. तब तक जब तक मैं इंसान निकाल रहा हूँ मैं दूसरा दिखा. मुझे ये नहीं है फेंक रहा है बिल मेरे मुंह पे. मैं बोली बिहेवियर सेल्फ पागल है क्या तू. मेरे पीछे भी एक औरत फिर आके मेरे को हेल्प यू नीड एनी हेल्प. मैं बोली हाउ इज ही बिहेविंग. फिर दूसरी साइड पे ये लोग इतने स्वीट थे. इतने अच्छे से पूरा करके दिए. एक आया बंदा सब बिल निकाला. खाली ट्राई की मेरे को लगा गए आप तो मिलने नहीं वाला है. बट सब सिक्योरिटी चेक वगैरह होने के बाद भी एक काउंटर था. डी टैक्स लिखा था और लोग खड़े थे. फिर चल ट्राई करके तो देखते. अभी तो गुड्स पूछ नहीं सकते बस सिक्योरिटी चेक के आगे है ना. तो मतलब लगेज तो गया. फिर उन्होंने फिर सब बिल लिए. ये ग्लोबल ब्लू वाले सब स्कैन हो गए. खाली माइकल कॉर्स का बैग, माइकल कॉर्स, कोच, स्फेरा और बारका स्टोर, ये चार बिल लिए. आई क्राइड सो मच अट देयर. लो 5 नंबर पे पैर पे मैं खड़ा हूं. मम्मी गई थी पर मिस कर ली. मैं एयरपोर्ट के भी बहुत बुरे हाल है. मेरा तो एक बैग है. एयर टैग देख रही हो ना तो इट्स सेइंग लगेज इज विद यू. मतलब मेरे को मालूम है कि एटलीस्ट मुंबई तो पहुंच गया. जैसे पहुंचा तो आ क्यों नहीं रहा. ये सब क्या आए जा रहे. एक तो जो बेल्ट लिखा है उस पे आया नहीं आया. 30 मिनट्स हर देख छोड़. एक है मेरा मैड्रिड से आ रहा है. ये लोग सब इस्तानबुल वाले होंगे. चॉकलेट खाई खोल के मेरी ड्यूटी फ्री वाली चॉकलेट भी मैं खाने लगी. फिर लकीली मैं ऐसा की ना तो मेरे को दूर से मेरा बैग इतना स्ट्रॉन्ग कलर है ना दूर से दिख जाता है ये कलर. और किसी और के पास ये बैग नहीं हो सकता. मतलब किसने उतार के रख दिया अपने पास ये बैग. फिर मैं गई बोली ये मेरा बैग इसलिए ले लो क्या तुमने उतारे क्यों. वो बेल्ट बंद हो गई ना. तो मेरे को बताएगा कौन. आके तुमको हमको ढूंढना चाहिए ना. तुमने मेरा बैग उतार दिए तो मैं भी 5 पे खड़ा हूँ. मेरे साथ भी बाकी सब पैसेंजर लोग 7 पे खड़े हैं. 5 पे खड़े बैग ही नहीं आ रहा. फिर एक बच्ची बाप क्या है उसके बाप पूरी रेडी अपने बैग तो उधर पड़े. तो फिर मैं भी रोया था. तो ऐसा मेरे को डील किया तो मैं बहुत रोई. मेरे को तो बहुत रोना आया. मैं तो लिटरली ऐसा पैक करके जमीन में बैठी पर रोई मालूम है. अरे तो मैं अकेली हूँ क्यों पता नहीं. मेरा बैग बंद नहीं हो रहा था आज सुबह से. मेरे को डर लग रहा था फट जाएगा. तो मैं बहुत ओवरवेलम हो रही थी कि मेरे पास इतने बिल है. तू कुछ भी एक्सेप्ट करने रेडी नहीं तो ऐसा बात कर रहा है तो कैसे चलेगा. मतलब तेको उधर रखा है क्यों है. तेरा वही तो काम है बैठ के स्कैन करने का. 20 दिन के बाद सबसे ज्यादा यही हो रहा है. 20 दिन तक में 12 दिन. You slept and got up? Or you should be with me? You slept? Yay, mango season. Abhi to haan season na haan. Fruit sa chahi. A little longer than a few minutes later. It's 2 p.m. and I slept nicely and I got up 8 a.m. I went to sleep till 2. I slept and I'm so glad because I didn't get a minute of sleep on the flight and I feel nice and well rested. I need to wash my hair. I have a hair appointment. Matlab hair wash blow dry appointment at 5 in the afternoon. I also have a nail appointment to get this situation fixed and my battery is dying. So I'm gonna end the vlog right here, you guys. I'm not getting back to work today. I'm getting back to work tomorrow, but main abhi studio pe ja rahi hu because they need my camera to start filming for Impulse's YouTube channel. So time to get back to work. I just removed my phone from flight mode and also got the invite to one of the craziest events. I didn't even know this was gonna happen and like I just received the notification and I was like, oh my god, yes, I am coming. Usually I'm like the last person to RSVP for events, but here I'm like, no, yes, I'm coming. I'm gonna be there. So I'm so excited for this one. I really want to thank you all the love on the Travel with Sar from Spain. Bahut mushkil hota hai guys, international travel bhi karo, content bhi banao aur tabhi ke tabhi editors ko bhejo and get the work done. But I try my best, my team tries their best and y'all receive it so well. That's the only reason we love doing what we do. So thank you so much. If you like
Fajju is now back to his barking when I talk to the camera. हम तो बिल्कुल कंप्लेन नहीं कर सकते, बेचारा मेरे बिना रहा है इतने दिन. आप लोग को तो मैं मिल रही थी फजू को, न्यू जर्नी में जितने भी सारे एडवेंचर्स हुए, what's important in the last is that you come home to your loved ones and to your bed. Bed is important, मम्मी का खाना is important. Anyway, as expected, camera battery died. For this video, as per show, goes to Sonal Satpathy. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be a part of next video, as per show, you know what to do. Hit subscribe button, bell icon right next to it, and also leave comment down below saying hashtag Sara Squad. And as per my next video, Sara Squad shout out. I'll see you guys very soon in another video from Hustle with Sara. See you guys. Bye. Love you.